अच्छे बच्चे आज बने। मैडम रोज सिखाती हमको कूड़ा नहीं फैलाते हैं, इसमें होते बहुत कीटाणु बीमारी फैलाते हैं। आओ हम सब बच्चे मिलकर इस कमरे को साफ करें, कूड़ेदान में डाले कूड़ा, अच्छे बच्चे आज बने, अच्छे बच्चे आज बने। मैडम रोज सिखाती हमको कूड़ा नहीं फैलाते हैं, इसमें होते बहुत कीटाणु बीमारी फैलाते हैं। आओ हम सब बच्चे मिलकर इस कमरे को साफ करें, कूड़ेदान में डाले कूड़ा, अच्छे बच्चे आज बने, अच्छे बच्चे आज बने।